मेरा फेवरेट इंदौरी पोहा, पर आज बनाएगा महाराष्ट्रियन कांदा पोहा। अयो ये पोहा बहुत खिला खिला और उस पे कांदा और नींबू। सच्ची बता रहे बहुत मजा आएगा। देखो एक कप पोहा को छन्नी में लेके पानी में अच्छे से धोने का, पर पानी निकाल देने का और 10-15 मिनट के लिए ऐसे साइड में रख देने का। अब मेन प्रोसेस, एक कढ़ाई में तेल डालने का, उस पे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई, फिर हमारा मूंगफली का दाना। अब गाने का गाना याना रास्कला। देखो जी तुम कांदा डालेगा ना तो कांदा पोहा, और अगर बटाटा डाला बटाटा पोहा। अयो आलू को बटाटा बोलते हैं महाराष्ट्र में। अब इसमें कड़ी पत्ता, नमक और हल्दी। अयो मैं तो बताना भूल ही गया, इसमें मैंने मिर्ची नहीं डाला क्योंकि बच्चों को देगा ना, नहीं तो बच्चा लोग मेरे को देगा मुक्का। मैंने इसमें चीनी डाला, तुमको अच्छा लगे तो डालो, मैं तो मिर्ची का पाउडर डाल के खाएगा जी। ये सब रेडी हो जाएगा ना तो गैस को बंद करने का। अब देखो हमारा पोहा कैसा खिला खिला। अब ये सबको हौले हौले मिलाने का। वो गाना है ना जी, हौले हौले से हवा। अयो तुम लोग को भाग जाएगा। अब थोड़ा प्यार से पानी छिड़कने का, पर इस धनिया को फेंक के मारने का। फिर ये सबको अच्छे से मिलाने का, 5 मिनट ढकने का, कांदा डालने का, नींबू निचोड़ने का। अयो सब्सक्राइब करके जाने का।